अच्छा, कभी आपने ऐसा किया है? कभी क्वेश्चन आया है कि ऐसा क्यों होता है? 99% लोगों को ये लगता है कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारी यहाँ नकल्स की या जॉइंट्स की हड्डी टूटती है, या फिर हड्डी जो है एडजस्ट होती है, या नस खिसकता है। लेकिन एक्चुअल रीजन ये नहीं होता है। जॉइंट्स में, पूरे बॉडी में एक तरीके का लिक्विड रहता है जिसमें नाइट्रोजन कंपोनेंट बहुत ज़्यादा रहता है। और आप सभी को पता है कि नाइट्रोजन जो है एक्सप्लोजिव होता है, और वो लाइफ का बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक भी होता है। तो जब हम इस तरीके से मरोड़ते हैं या प्रेस करते हैं, तो नाइट्रोजन के पॉकेट्स, छोटे छोटे गैस के बबल्स जो हैं वो ब्लास्ट होते हैं, बाहर रिलीज होते हैं, इसलिए ऐसा साउंड आता है। एक्यूप्रेशर, एक्यूपंक्चर या मालिश करने वाले लोग, बॉडी मसाज करने वाले लोग जो सारा टेक्निक यूज करते हैं, उसके पीछे मैक्सिमम टाइम यही तरीका होता है। होप यू लाइक दैट।